ये आप साउंड इफेक्ट चेक करें। और इस बारे में मुझे बहुत ज़्यादा लोगों ने कमेंट किए हैं कि भाई वीडियो एडिटिंग के लिए साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें। तो मैं अपनी वीडियो कैपकट में एडिटिंग करता हूं और मैं जितने भी साउंड इफेक्ट यूज़ करता हूं वो तमाम के तमाम कैपकट में ही मौजूद हैं। और कैपकट में आपको लातदार इस तरह के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। अगर आपको नहीं पता तो चले मैं आपको बताता हूँ, उससे पहले आप इस वीडियो को सेव कर लें। तो अभी कैपकट को ओपन करें, ऑडियो पे क्लिक करें, इफेक्ट पे क्लिक करें। यहाँ आपको लातदाद हर तरह की कैटेगरी के साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। जिस तरह का भी साउंड इफेक्ट आपको चाहिए हो आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हमें ग्लिच का साउंड इफेक्ट चाहिए तो आप यहाँ ऊपर सर्च करें ग्लिच।